एक घने जंगल में मीठू नाम की गिलहरी रहती थी। वो बहुत ही शरारती और हंसमुख थी। पूरे दिन पेड़ों पर कूदती फांदती और अपने दोस्तों के साथ खेलती रहती थी। एक दिन मीठू को एक पेड़ के नीचे चमकती हुई छोटी सी चाबी मिली। उसने चाबी उठाई और सोचा, ये तो किसी खजाने की चाबी लगती है। मीठू ने चाबी को पास के बड़े बड़े बरगद के पेड़ में आजमाया। अचानक पेड़ की तना खुल गया और अंदर एक जादुई कमरा था। कमरे में तरह तरह के मीठे फल रखे थे, सुनहरे आम, लाल लाल सेब और इंद्रधनुष जैसे रंग के केले। पेड़ ने मुस्कुराकर कहा, मीठू, ये सब तुम्हें तभी मिलेंगे अगर तुम जंगल के बाकी जानवरों के साथ बांटोगी। मीठू को समझ आ गया कि असली मजा अकेले खाने में नहीं, बल्कि दोस्तों के साथ बांटने में है। उसने सारे फल जंगल के जानवरों में बांट दिए। सबने मिलकर एक बड़ी दावत की और ढेर सारी मस्ती की। उस दिन से वो जादुई पेड़ हर महीने खुलता और सबको खुशियां बांटता। जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा और ताकतवर शेर रहता था। उसका नाम था सिंघू। सिंघू सच में बहुत बलवान था। जंगल के सारे जानवर उससे डरते थे। लेकिन एक बात सबको परेशान करती थी। वह था बहुत ही आलसी। सिंघू हमेशा कहता, मैं जंगल का राजा हूं, मुझे मेहनत करने की क्या जरूरत, बाकी सब मेरे लिए करेंगे। एक दिन बहुत तेज धूप पड़ी। सारे जानवर अपने अपने घर में आराम करने लगे। लेकिन सिंघू पेड़ के नीचे लेटा पसीना पसीना हो गया। वह गरज कर बोला, काश कोई मुझे ठंडी हवा दिला दे। इतने में पास ही बैठी एक छोटी चिड़िया ने सुना। उसने कहा, सिंघू भाई, अगर ठंडी हवा चाहिए तो पेड़ की डालियों और पत्तों से पंखा बना लो। सिंघू ने मुंह बनाकर कहा, नहीं नहीं, मैं राजा हूं, मुझे मेहनत नहीं करनी, तुम ही बना दो। चिड़िया ने सोचा, बेचारा परेशान है। उसने बेलें और पत्ते लाकर एक सुंदर पंखा बना दिया। सिंघू खुश होकर बोला, वाह, कितना अच्छा है, तुम बहुत होशियार हो। चिड़िया हंसकर बोली, ठीक है, लेकिन अगली बार तुम्हें खुद बनाना होगा। अगले ही दिन काले बादल छा गए और जोर की बारिश होने लगी। सारे जानवर अपने अपने घरों में छिप गए। सिंघू भीगता रहा और कांपते हुए बोला, काश कोई मेरे लिए छत बना दे। वह फिर चिड़िया से बोला, अरे चिड़िया, जरा मेरे लिए छत बना दो ना। चिड़िया ने सिर हिलाया और बोली, नहीं सिंघू, अब तुम्हें खुद मेहनत करनी होगी। अगर तुम हमेशा दूसरों पर निर्भर रहोगे तो अकेले रह जाओगे। मेहनती शेर। सिंघू पहले तो गुस्सा हुआ, लेकिन फिर उसने सोचा, शायद चिड़िया सही कह रही है, क्यों ना मैं खुद कोशिश करूं। उसने पेड़ की मोटी डालियां तोड़ी, पत्ते इकट्ठे किए और बेलों से बांध दिया। शुरुआत में उसका छोटा सा घर टेढ़ा मेढ़ा बन गया, लेकिन धीरे धीरे उसने मेहनत करके एक मजबूत छप्पर बना लिया। अब वह भी बारिश से बच गया। उसने खुशी खुशी कहा, वाह, मेहनत करने में मजा भी है और गर्व भी। उस दिन के बाद से सिंघू ने तय किया कि वो आलस नहीं करेगा। वो अब दूसरों की मदद भी करने लगा। जंगल के सारे जानवर हैरान थे। अरे, हमारा आलसी शेर तो अब मेहनती और मददगार बन गया। और चिड़िया मुस्कुराकर बोली, देखा सिंघू, मेहनत का फल कितना मीठा होता है। जंगल में एक दिन बारिश शुरू हुई। सब जानवर अपने अपने घरों में छुप गए, लेकिन मोर नीलू बारिश में नाचने लगा। उसके पंख चमक रहे थे और बारिश की बूंदें मोती जैसी लग रही थीं। शेर राजा वीरेंद्र पास ही बैठा देख रहा था। उसने सोचा, ये तो सच में बहुत सुंदर नाचता है, काश मैं भी ऐसे नाच पाता। अगले दिन शेर ने मोर से कहा, मुझे नाचना सिखाओ। पहले तो मोर हंस पड़ा, राजा जी, आप इतने ताकतवर हो, नाचते हुए जरा भी अजीब लगेंगे। लेकिन शेर ने जिद की तो मोर ने सिखाना शुरू किया। शेर ने पहले पांव हिलाए, फिर पूंछ हिलाई, फिर एक अजीब सा घूमने लगा। जंगल के सब जानवर हंस हंसकर लोटपोट हो गए, लेकिन शेर बुरा नहीं माना, बल्कि उसने कहा, आज मैंने सीखा कि हंसना, सीखना और कुछ नया करना भी ताकत का हिस्सा है। उसके बाद बारिश में हर साल बारिश नृत्य दिवस मनाया जाने लगा, जिसमें शेर और मोर दोनों साथ नाचते थे। एक बार की बात है,
जंगल का राजा शेर, राजा वीर, बहुत अकेला हो गया था। उसे कोई दोस्त नहीं मिलता, क्योंकि सभी जानवर उससे डरते थे। शेर सोचता, काश कोई ऐसा होता जो मुझसे डरे नहीं और मेरा सच्चा दोस्त बने। एक दिन एक नटखट बंदर बब्बू पेड़ पर बैठा शेर को देख रहा था। वो नीचे आया और बोला, राजा जी, क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगे? शेर को पहले तो हंसी आई। तुम इतने छोटे, कमजोर और शरारती हो? बंदर बोला, मैं छोटा जरूर हूं, लेकिन दिल बड़ा है। दोस्ती में दिल की बात देखी जाती है, ताकत नहीं। शेर को बंदर की बात पसंद आई। वो मान गया। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। शेर गुस्से में होता तो बंदर उसे हंसा देता। शेर उदास होता तो बंदर मजेदार कहानी सुनाता। एक दिन शेर बीमार पड़ गया। सभी जानवर दूर रहे, लेकिन बंदर रोज उसके लिए फल लाता, सिर पर पानी रखता और सेवा करता। शेर ठीक हो गया और सब जान गए कि बंदर बब्बू उसका सबसे अच्छा और सच्चा दोस्त है। बहुत समय पहले की बात है। एक घने जंगल में सिंघू नाम का एक शेर रहता था। वो बहुत ही ताकतवर और अहंकारी था। रोज जंगल के जानवरों में से एक को मारकर खा जाता था। सब जानवर डर के मारे कांपते रहते थे। फिर एक दिन सब जानवरों ने मिलकर शेर से विनती की, हे जंगल के राजा, कृपया रोज एक जानवर को खाने के लिए बुला लिया करो। हम खुद तुम्हारे पास भेज देंगे, पर कृपया और किसी को बिना बात ना मारो। शेर मान गया। अब रोज एक जानवर उसके पास भेजा जाने लगा। एक दिन बारी आई चिंटू खरगोश की। वो बहुत ही चालाक था। उसने सोचा, अगर मैं ऐसे ही मारा गया तो इससे अच्छा है कि कुछ दिमाग लगाऊं। वह धीरे धीरे चलकर शेर के पास पहुंचा। शेर गुस्से से दहाड़ा, इतनी देर क्यों हुई? चिंटू बोला, महाराज, मैं तो समय पर आ रहा था, लेकिन रास्ते में एक और शेर ने मुझे रोक लिया और कहा कि वो असली जंगल का राजा है। शेर गुस्से से बोला, क्या? मेरे जंगल में दूसरा शेर? ले चल मुझे उसके पास। चिंटू उसे पास के एक कुएं तक ले गया। शेर ने कुएं में झांका तो उसे पानी में अपनी ही परछाई दिखी। उसने सोचा, ये वही दूसरा शेर है, और गुस्से में दहाड़ता हुआ कुएं में कूद गया। शेर पानी में डूब गया। जंगल के सारे जानवर बहुत खुश हुए और चिंटू खरगोश को सबने मिलकर जंगल का हीरो कहा।